घेर को उस साइड गई थी। लंबे कर गए। मशीन पे इतना तो चलाने का तरीका होता है। सारे चला रहे हैं बस जस्ट लगी है ना। आज तो नहीं अब क्या काम करेगा भाई, अब तो हो गया। मुझे लगेगा कल अभी मुझे मशीन बना देंगे। अभी ये कितने मीटर
ट्रक ला के गुजर देंगे, अभी तो फंस जाएगी। कल जेसीबी मंगवा करके कल इसको बढ़िया से वापस तैयार। पाइपलाइन का अंदर आता होगा क्या काम? इसका पैसा दिल्ली से आता है या यूपी गवर्नमेंट देती है? ये देते हैं यूपी गवर्नमेंट। पानी का पानी भी दे रही है, पैसा का पैसा भी दे रही है। धोनी का ही काम ही है ये। बड़ा अच्छा। जेसीबी वाला बेचारा ये भी तो सोच रहा है ना कि मेरे मालिक का डीजल ना फटेगा, इसलिए चला रहा है प्यार से, क्योंकि लोडर में डीजल फूकता है ना। किसकी है जेसीबी? मालिक की है, कसाना की जेसीबी। खजाना और ऑपरेटर बढ़िया ढूंढ रखा है। उसका जो मालिक है 6-7 महीने पहले अभी निकल गया। बढ़िया। भाई जिंदगी है, कुछ नहीं पता कब किसके साथ क्या हो जाए, इसीलिए अपनी तरफ से किसी का भी दिल मत दुखाओ। काफी ऊँचा हो गया। वो क्या तो करवाया ना जानबूझ के, ताकि इस पे जब भी लोडर चलेगा ना तो ये बैठेगी। क्या हुआ आगे? देख रहे हो, खासा लोड नहीं दिया इसने, इसकी दाद देनी पड़ेगी वाकई में।